حبيبه الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. آمنت بالله صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. مولاي صلِّ وسلِّم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. بندائي پروردگار امت احمد نبی دوست دار چار آدم تابع اولاد علی مذهب حنف جدار ملت حضرت خلیل خاک پائی غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناکی سودا پیر کامل کامل دار رہنما. حمد و ثنا کے بعد معزز سامعین کرام، زبیح احتشام بزرگوں، دوستوں، محترم بھائیوں اور جو گھروں میں سن رہی ہیں میری بہنوں، الحمدللہ خدا کا فضل ہوا کہ دوسرے لاک ڈاؤن کے بعد آج ایک مرتبہ پھر ہم انشاءاللہ جمع غفیر کے ساتھ جمعہ کی ادائیگی کریں گے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ لاک ڈاؤن میں یہ اجازت نہ تھی کہ باقاعدہ طور پر جماعت کی جائے، اور یقینی طور پر پھر مساجد نے اس کو فالو کیا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کرونا وائرس کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، اور اگر کوئی مبتلا ہو چکا ہے اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائے. آج کا موضوع جو میں نے آنے سے پہلے سنا وہ ہے نظر بد کے لحاظ سے، یعنی ہمارا آج کا موضوع ہے نظر بد کے متعلق اسلام کیا کہتا ہے، اس کے سائنس کیا ہیں، علامات کیا ہیں، اگر کسی کو ایول آئی ہو جائے، جسے آپ غالباً انگلش میں ایول آئی کہتے ہیں، تو نظر بد کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے، اور پھر اس کے سائنس کیا ہیں، علامات کیا ہیں، انسان کو کیسے پتا چلے کہ اس کو نظر بد ہو گئی ہے، اور پھر اس کا اسلام میں علاج جو ہے اس کے بارے میں بھی گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی نظر بد سے حفاظت فرمائے. پہلی بات تو یہ ہے کہ نظر بد کا جو تصور ہے یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ صرف اسلام میں ہو یا کوئی نئی چیز ہو. یہ جو پہلی اقوام گزر چکی ہیں اسلام سے، پہلی جو قومیں اور جو مذاہب آئے ہیں، ان کے اندر بھی ایول آئی سے متعلق یا نظر بد سے متعلق کانسیپٹ موجود تھا، یعنی نظر بد ہو جانا، کسی کو نظر لگ جانا، تو یہ قدیم تصور ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو بلیک میجک ہوتا ہے، جو کالا جادو ہے، اس سے بھی زیادہ خطرناک چیز جو ہے یہ نظر ہے، نظر لگ جانا. جب آپ اس کے سائن سنیں گے، علامات سنیں گے، آپ حیران ہو جائیں گے کہ اس کے اور جادو کے جو سائن ہیں وہ تقریباً ایک جیسے. بعض دفعہ ہم ڈیفرینشیٹ ہی نہیں کر پاتے، بعض دفعہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ آیا یہ جادو کی وجہ سے ہے. اب کیونکہ جادو بھی برحق ہے، جادو بھی ایسا ہے کہ جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اسی طرح حضور کی احادیث سے آپ سنیں گے، اور قرآن میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے کہ نظر بد جو ہے وہ لگ جایا کرتی ہے، اس کی علامات بھی آپ سنیں گے. اب یہ بھی ایک سوال ہے کہ نظر لگتی کیسی ہے، یعنی کیسے نظر کسی کو لگ جاتی ہے. نظر بد کسی کو حسد کی وجہ سے دیکھنے سے، یا
हैरान होकर देखने से ताज्जुब की वजह से नजरें बद लग जाती है, नजर लग जाया करती है। बल्कि उलमा ने यहां तक लिखा है कि जो मां बाप हैं उनकी भी नजर लग जाती है। मिसाल के तौर पर बच्चे ने कोई ऐसा काम कर दिया कि जिसके अंदर बड़ी जो बड़ा सरप्राइजिंग था, बच्चा एकदम सामने आया वो बड़ा खूबसूरत लग रहा था, मां ने खुशी से देखा, मोहब्बत से देखा, तो क्या हुआ, नजर लग गई। तो ये बात ध्यान में रखिए कि जरूरी नहीं कि ये हर सूरत कोई आपके अगेंस्ट हो, कोई आपका दुश्मन हो तो फिर आपको नजर लगती है। ये बार दफा ताज्जुब की वजह से, सरप्राइजिंग सिचुएशन की वजह से भी आपको नजर लग जाती है। अब ये बात ध्यान में रखिए कि जब नजर लगती है, बाद लोग बाद फैमिली के अंदर बड़े मशहूर होते हैं, लोग कहते हैं यार फलां बंदा उनकी नजर लग जाती है, वो जो फलां औरत है ना उसकी नजर बड़ी तेज है, फौरन नजर लग जाती है। तो मैंने आपको पहले बताया द कॉन्सेप्ट ऑफ ईवल आई, दिस इज इस्लामिक कॉन्सेप्ट, दिस इज इन इस्लाम, एंड ईवन द नेशंस हु केम फ्रॉम इस्लाम दे हैव आल्सो दिस कॉन्सेप्ट ऑफ ईवल आई, दिस कॉन्सेप्ट ऑफ नजर बद। तो ये कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। अब अक्सर ये होता है जब ताज्जुब की वजह से, हसद की वजह से किसी को नजर लग जाती है तो उसके कुछ साइंस हैं। मिसाल के तौर पर अगर कोई ऐसा बंदा जिसकी आपको नजर लगी, जब आप उसको देखेंगे ना आपको गुस्सा आना शुरू हो जाएगा, ये एक साइन है कि इस बंदे की वजह से आपको नजर लगी है। फिर इंसान उसको देखे तो उसकी तबीयत खराब होने लगे, या इसी तरह उसके अंदर चिड़चिड़ापन आ जाए, तो ये नजर बंद की आलामत है। फिर आगे बढ़ने से पहले बिफोर मूविंग फॉरवर्ड इंशाल्लाह आई विल मेंशन द साइंस एंड अलामात ऑफ ईवल आई, अलामात ऑफ नजर बंद। ये बात भी ध्यान में रखिए कि ये सिर्फ इंसानों को नजर नहीं लगती बल्कि जानवरों को भी नजर लग जाती है, खेतों को, क्रॉप्स को लग जाती है, इसी तरह और जो चीजें हैं घरों को लग जाती है, दूध को लगती है, इसी तरह दही को लग जाती है, इंसान से रिलेटेड जो जो चीजें हैं उन पर नजर लग सकती है, उन पर नजर लग सकती है, दरख्त को लग जाती है, फल को लग जाती है। तो ये जो नजर बंद है या ये जो ईवल आई जिसे आप कहते हैं, ये ऐसी चीज है कि ये किसी चीज को भी, किसी इंसान को, किसी और मखलूक को भी लग सकती है। अब मैं आपको बताता हूं कि इसके साइंस क्या हैं, अलामात क्या हैं नजर बंद की, ईवल आई के साइंस क्या हैं। अब मिसाल के तौर पर अगर किसी को नजर लगी हो तो अक्सर ये होता है कि उसकी आंखों से ऊपर की तरफ दर्द जाती है, उसके सर में दर्द होना शुरू हो जाती है, ये एक नजर लगने की अलामत है। फिर इंसान के कंधों पर बोझ रहना, उसके शोल्डर्स पर उसको हैवी महसूस होना। अब ये भी मैं आपको बता दूं कि इसके बहुत सारे साइंस ऐसे हैं कि जो जादू के साइंस भी हैं, जो ब्लैक मैजिक के साइंस भी बाद मुश्तरका है, उनमें रिजेम्बलेंस है। तो पहला मैंने आपको बताया कि जब किसी को नजर लगती है तो उसकी आंखों से ऊपर की तरफ दर्द आती है, और बाद में कहा कि उसकी कंधों पर आता है, फिर कंधों से होता हुआ पांव की तरफ चला जाता है। तो ये चंद निशानियां हैं जो मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूं। फिर इंसान के चेहरे पर, उसके फेस पर, उसकी कमर पर और उसके जो थाइज हैं यहां पर दाने निकल आते हैं, यहां पर दाने निकल आते हैं, ये भी एक निशानियों में से निशानी है नजर की, कि उस बंदे को नजर हुई है। फिर बाद लोगों को जिनको नजर हो जाती है उनको पेशाब बहुत आता है, वो यूरिन बहुत ज्यादा करते हैं, बहुत ज्यादा टॉयलेट जाते हैं। तो ऐसा ये भी बार दफा नजर की वजह से हो जाता है। फिर बाद लोगों के फोरहेड पर पसीना बड़ा आता है, उनकी कमर पर बड़ा पसीना आता है। तो ये जो दो अलामात हैं कि माथे पर पसीना आना, कमर पर पसीना आना, ये भी एक अलामत है नजर बंद की कि आपको नजर हुई है। फिर बाद दफा ये होता है कि इंसान का दिल की धड़कन तेज हो जाती है, बाद दफा इंसान के दिल की धड़कन तेज हो जाती है या कम हो जाती है, ये बाद दफा इंसान को महसूस होता है कि उसका दिल डूबने लगा है, उसको लगता है कि मेरा दिल डूब रहा है। तो ऐसा ये भी नजर बंद की अलामत में से एक अलामत है। फिर बाद लोगों का चेहरा ऐसा होता है कि अचानक उनका चेहरा, उस पर पिलाहट आ जाती है, येलोनेस आ जाती है, उसके ऊपर जर्दी मायर उसका रंग हो जाता है। तो ये भी अलामत में से अलामत है कि नजर बंद हुई है। फिर बाद लोग ऐसे होते हैं कि जब वो कुरान की तिलावत करते हैं, जब वो नमाज पढ़ते हैं, इसी तरह जब उन पर दम किया जाता है तो उससे क्या होता है, जो उनको योनिंग आना शुरू हो जाती है, वो योनिंग करते हैं, जमाइयां आती हैं, जमाइयां आना शुरू हो जाती है। और इसी तरह हमने ये भी देखा है कि अगर किसी को नजर लगी हो और आप उसको दम करें तो दम करने वाले ऊपर भी ये होता है, उसको सर की तरह शुरू हो जाती है।
या उसको जमाई आना शुरू हो जाती है, या इन आलामात में से पसीना आना या मुख्तलिफ आलामात उस पर भी जाहिर होना शुरू हो जाती है। फिर बाद लोग बड़े पढ़ाई में तेज होते हैं, अचानक उसका पढ़ाई से दिल उठ जाना, अचानक कोई बंदा काम करता था काम के अंदर उसका दिल नहीं लगता, उसका दिल करता है कि मैं काम पर ही ना जाऊं घर में बैठा रहूं। वो तिलावत कुरान पाक करता था उसका दिल ही नहीं करता कुरान पढ़ने का, वो पढ़ाई में इस्लामिक एजुकेशन या रिलीजियस एजुकेशन या स्कूल एजुकेशन में बड़ा अच्छा था, अब अच्छा नहीं है। तो ये भी नजर बद की आलामत में से एक आलामत है। फिर इसी तरह बाद लोगों को थूक बहुत ज्यादा आना शुरू हो जाता है जिसको नजर हो। अब हम देख रहे हैं कि कैसी कैसी आलामत है, अभी हमारे माशरे के अंदर सोसाइटी के अंदर ये आम आलामत है कि जिनको देखकर पता लगाया जा सकता है कि इस बंदे को नजर लगी हुई है, इस बंदे को नजर लगी हुई है। फिर बाद लोग खाब में ये देखते हैं कि उनको अक्सर आंखें नजर आती हैं कि कोई उनको घूर रहा है, स्टेरिंग कर रहा है, उनको घूर रहा है, तो ये भी अलामत है नजर बंद की कि किसी ने उनको नजर लगा दी है। बाद लोगों को जिस्म पर खारिश होना शुरू हो जाती है, और अक्सर बाद लोग ये जब आगे जो डिस्कस करते हैं कि हजरत हमारे को लगता है कि जैसे जिस्म पर चूटियां रहती हैं, तो ये भी नजर बंद की अलामत में से एक अलामत है। आंखों का फड़फड़ाना ये बार दफा अलामत में से ये भी अलामत है। हाथों और पांव का सो जाना और इनमें सुइयां चुभना ये भी अलामत है। बाद लोगों का जिस्म बड़ा गर्म रहता है, वार्म अप रहते हैं, हमेशा वार्म रहते हैं, जब तो आसन तपते होते हैं, तो ये भी नजर बंद की अलामत में से एक अलामत है। मर्द की आदत का अपना ख्याल रखना छोड़ देना, बाल मर्द बाल औरतें ऐसी होती हैं कि वो हत्या के अपने और होना भी ये चाहिए कि अपने मियां के लिए बंदा सजे, वो सजना छोड़ देती हैं, कपड़े पहनना उनको जरूरत नहीं, वो तो एक कपड़ा पहना दो हफ्ते भी उतारती, ये भी आलामात में से आलामत है कि बंदा अपना ख्याल करना छोड़ दे। इससे मुराद ये है कि उसको नजर लग गई है किसी की, उसको नजर लग गई है। इसी तरह बच्चों का दूध ना पीना बाद दफा, आपने अक्सर सुना होगा सारी माइया पुरानी औरतें कहती हैं कि बच्चे के दूध में नजर होगी, तो ये नजर लग जाया करती है। इसका इस्लाम में भी तसव्वुर और हदीस में भी आप सुने जाएगा। और फिर फरमाया और फिर लिखा उलमा ने कि जिसको नजर हो जाती है उसकी आंखों के अंदर अजीब सी चमक पैदा होती है। फिर कहा कि जो लोग जिन पर नजर हुई होती है बाद दफा उनको जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है। ये 20 अलामात हैं, दीज आर 20 साइंस ऑफ इवल आई, दीज आर 20 साइंस ऑफ नजर बद। ये 20 अलामात हैं कि जो बाद दफा इसमें से कुछ ऐसी भी हैं जो जादू की भी अलामात है वो सेम है। तो अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और नजर बद से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। अब कुरान के अंदर रब ताला फरमाता है, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया या बनी ला तदखुलू मिन बाब वाहिद वदखुलू मिन अबवाब मुतफर्रिका। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम जिनके 10 बेटे थे, कितने बेटे थे? 10 बेटे, और सारे बड़े कमाल थे, बड़े जुस्से वाले थे, तगड़े थे, कमाने वाले थे। आपको वो पूरा वाक्य है यूसुफ अलैहिस्सलाम वाला अगर आपके जेहन में आ जाए, तो मैं सिर्फ आपको कुरान से मिसाल दे रहा हूं कि नजर बंद के बारे में कुरान में भी जिक्र मिलता है। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब आप अजीज मिस्र बन गए, तो वो एक पूरा वाक्य है, तो आपने कहा कि सारे भाई मेरे पास आए, तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को जब पता चला कि उनके बेटों को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बुलाया है, आपने उनको एक नसीहत की। अब वो नसीहत की थी क्या थी? या बनी ला तदखुलू मिन बाब वाहिद वदखुलू मिन अबवाब मुतफर्रिका। मिस्र के चार दरवाजे थे, देयर वर फोर डोर्स ऑफ मिस्र, द एंट्रेंस फोर एंट्रेंसेस ऑफ मिस्र इजिप्ट। हजरत याकूब अलैहि सलाम ने फरमाया कि तुम मेरे 10 बेटे हो, एक दरवाजे से इकट्ठे अंदर ना जाना, तुम्हें नजर ना लग जाए। उसके पीछे लॉजिक क्या थी? कि नजर ना लग जाए। फरमाया मिन अबवाब मुतफर्रिका, अलहदा अलहदा चार दरवाजों से अंदर जाना, अलहदा अलहदा चार दरवाजों से अंदर जाना। तो इसे साबित यह हुआ, और मैंने इसके बारे में लिखा है खज़ाइनुल इरफ़ान में और मज़ीद तफ़सील मुफ़स्सिल इकराम में लिखा है कि इससे साबित यह हुआ कि अंबिया अलैहिस्सलाम की जब कोई आफत या मुसीबत आने वाली होती तो उसकी मनसूबाबंदी किया करते थे। तो मनसूबाबंदी करने तदारुक करना यह अंबिया की सुन्नत है। और यहां से यह भी पता चला कि नजर बद का भी कॉन्सेप्ट मौजूद था, नजर बद का कॉन्सेप्ट भी मौजूद था। और आखिरी बात जो बड़ी अहम बात है, अगर आप वो पूरी आयत पढ़ें, और वो आयत ये है कि सारा कुछ करने के बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों का मामला रब पर छोड़ दिया। कुरान बारी ताला तेरे सुपुर्द है, सारा कुछ बंदा कर, ऐसा नहीं है जैसे हुजूर अलैहिस्सलाम के पास एक साहबी आए तो बाद ऊंट को या ऊंटनी को खुला छोड़ के अंदर आ गए, हुजूर ने फरमाया उनको बंद किया,
उसको बांध के आओ। फरमाया रसूल अल्लाह, मुझे अल्लाह पर तवक्कुल है, मैं अल्लाह पर भरोसा करता हूँ। फरमाया कि रब पर तवक्कुल जरूर होना चाहिए, मगर पहले बांधो फिर तवक्कुल करो। फिर अब ऐसा तो नहीं है कि आप टैक्सी का दरवाजा खोल के आ रहे हैं, असली मुसलमान और आपसे बड़ा तवक्कुल है, साडा बिल्कुल ठीक है, मगर इस्लाम ये कहता भाई पहले अपना काम कर लो, अब मुझ पर छोड़ दो, अब मुझ पर छोड़ दो, अब मैं जानूं और मेरा काम जाने। हजरत याकूब अलैहि सलाम का ये वाक्य हमें बताता है कि सब कुछ करने के बाद उन्होंने कहा बारी ताला मेरे 10 बेटे अब तेरे वाले। सुभान अल्लाह, अब ये हमें पता चलता है कि इस्लाम के अंदर भी अंबिया अलैहिस्सलाम के अंदर और पहले जो अकवाम थे उसके अंदर भी कॉन्सेप्ट था, ये भलाई का नजरबंद का कॉन्सेप्ट था। मैं टाइम इसलिए बार बार देख रहा हूँ हमेशा की तरह, तो मैं चाहता हूँ कि मैं आपको इलाज भी बता के जाऊं कि अगर किसी को हो जाए तो फिर करना क्या है। इसी तरह हुजूर अलैहिस्सलाम पर भी कुफार ने कोशिश की कि इनको नजर जो है वो लगाई जाए, हुजूर पर हुआ ये मामला। सूरह कलम के अंदर आता है, उसके अंदर रब तआला इसका जिक्र फरमाता है और मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं कि अरब के अंदर बाज़ ऐसे लोग मशहूर थे कि उनकी नजर फौरन लग जाती है। कुफार ने क्या किया, उनको हायर कर दिया और उनको अपॉइंट किया कि तुम क्या करो, नबी अकरम हुजूर अलैहिस्सलाम यानी मोहम्मद को नजर बद लगा दो। नाउज़ुबिल्लाह, अब उनका तरीका यह था कि एडी उनकी बैड़ी नजर थी कि अगर वो एक दिन भूखा रह के किसी जानवर को देखते ना गौर से, वो जानवर फड़क के मर जाता, इतनी गाढ़ी नजर थी उनकी, इतनी बुरी नजर थी। अब उन्होंने क्या किया, अपने तरीके के तहत 3 दिन भूखे रहे, कितने दिन, 3 दिन, ताकि शिद्दत आ जाए, ताकि हमारी नजर बड़ी सख्त लगे। जब तो हजूर देखो लाए ना, तो हजूर ने बड़े गौर नजर देखा, क्योंकि जब वो नजर लगाते थे तो तारीफ करते थे, मिसाल के तौर पर जानवर को कहना कि ये कितना तेज दौड़ता है, ये कितना तेज दौड़ता है, उनने गाल सुननी उसे फड़क जाना। अब उन्होंने जब हजूर को देखा तो हजूर के कमालात बयान करना शुरू कर दिया, वाह वाह कितना खूबसूरत बोलते हैं, मिसाल के तौर पर क्या चेहरा है। लेकिन रब तआला ने अपने हबीब को बता दिया था ने बता दिया था मेरे हबीब जब ये आए ना आपको नजर लगाने आए तो मेरी ये कुरान की आयत पढ़ते रहना। उन्होंने बड़ा जोर लाया मगर रब तआला ने अपने हबीब को बचाना था, आप ये आयत का विर्द करते रहे। और हजरत हसन फरमाते हैं जो इस आयत को किसी नजर लगने वाले बंदे को पढ़ दे, जिसको नजर लगी हो वही अकादमीना काफरुल्ला का भी अब सॉरी ही, उसको पढ़कर दम कर दे, उसकी वाला ये नजर बस खत्म हो जाती है। जब उन्होंने बड़ा जोर लगा लिया ना, कुछ भी ना हुआ, तो कुफार को पता लग गया कि ये कोई आम बंदा नहीं है, ये अल्लाह का हबीब है। तो लोगों ने हजूर अलैहिस्सलाम को भी क्या किया, नजरबंद लगाने की कोशिश की। फिर हदीस शरीफ में सही मुस्लिम के अंदर यह हदीस है, हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत फरमाते हैं, आप फरमाते हैं अल आइन हक्कुन वलव काना शैउन साबतुल क़दर सबकतुह العين واذا استغسلتم فاغسلوا। हुजूर ने फरमाया कि नजर का लगना ये हक है, नजर का लगना ये हक है, और अगर कोई चीज तकदीर को काट सकती तो वो ये नजर है। असी कहने ना भी तकदीर है जो लिखा होता है, मगर यहां पर बताया कि अगर तकदीर को कोई चीज पीछे छोड़ सकती तो नजर बद है। इतनी डाढ़ी शहर हम लोगों का इस तरह जेल नहीं जाता। बार दफा हमारे बच्चों को नजर हुई होती है, हमारे घर वालों को नजर हुई होती है, हमारे बिजनेस को नजर हो जाती है, हमें खुद नजर हुई होती है। मिसाल के तौर पर किसी ने पगड़ी बड़ी खूबसूरत बांधी हो, बंदा को केडी सोनी पगड़ी होने पर पांच नहीं बननी जाती इतनी बारी। किसी को और मसला उसका बड़ा बिजनेस चलता है, यार फलां चौधरी साहब ने देखा कि कितना बिजनेस चलता है, और जीरो से आ गया बेचारा, उसने गाड़ी कितनी खूबसूरत ली है यार, उसके बच्चे कितने ताबेदार है, बड़ी सेहत है यार इस बंदे की, कितनी सोनी फसल हुई है भाई, इतने मन गन्ने हुए हैं, इतनी मन इसकी जो है वो गंदम हुई है, इतने मन इसकी जो है वो बरसेम हुई है। कोई भी आप मिसाल दे दें यार, इसके जानवर कितना खूबसूरत है, और बंदा अगर गया नहीं जानवर वहीं पर मर गए, तो बार दफा नजर हो जाती है, हम हर चीज को जादू में जो है वो ठोंस देते हैं, तो ऐसा मामला नहीं है। तो हजूर को भी नजर लगाने आए मगर अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत फरमाई। तो हजूर फरमाते कि नजर हक है, और अगर किसी चीज कोई चीज तकदीर को काट सकती तो वो नजर बद है। अब बाद लोग, मैं आपको बड़ी खूबसूरत बात बताऊं, बाद मर्द और औरतों को चेहरों पर निशान आ जाते हैं, बाद में उर्दू में उसे छानियां कहते हैं, छानियां कहते हैं, बाद ये निशान पड़ जाते हैं काले काले धब्बे। अब आपको एक हदीस सुनाऊं, ये हदीस पढ़ के मेरा दिल बड़ा खुश हुआ, हजूर ने 1400 साल पहले बताया था कि ये क्या है। हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आप रिवायत फरमाती हैं कि हजरत अलैहिस्सलाम एक मर्तबा मेरे घर में आए,
तो फरमाया गया मेरे घर में आए ना हजरत उम्मे सलमा फरमाती तो वहां पर एक लड़की मौजूद थी जिसके चेहरे पर धब्बे थे काले, चेहरे पर निशान थे, छाइयां पड़ी हुई थी। और उन्होंने फरमाया उम्मे सलमा इसको पढ़कर दम करो, इसको किसी की नजर लगी हुई है, इसको किसी की नजर लगी हुई है। और फिर जो मैं बात कर रहा था कि मर जाता है बंदा, हजूर की हदीस सुने, हजूर ने फरमाया कि अल आइनु तुदखिलु रजुल अल-क़ब्र व तुदखिलु अल-जमल अल-क़िदरा। हजूर ने फरमाया कि जो नजर बंद है ना, बेशक मर्द को कब्र में ले जाती है और ऊंट को हांडी में ले जाती है। एक ही डाटी है। बादफा आप जाए ना, मैं दफा वाले साहब के साथ जा रहा था या गालिबन किसी और साथी के साथ या कबला वाले साहब के साथ था, तो एक घर में देखा तो बड़ा सोना घर बनाया, उसमें दरार पड़ी थी। तो वो जो साथी साथ मौजूद थे उन्होंने कहा लगता है इसको नजर लगी है, ये एटी डाटी शहर। तो बाद दफा नजर हो जाती है, मैं आपको इलाज बता दूं, परेशान ना हो, सब कुछ रब के हाथ में, ये रब को हाथ में बाबुल मान इस पर भी जो है वो बात की है, यानी जैसे उसकी कुदरत है, सब कुछ रब के जिम्मा करम पर है, जिस तरह रब चाहे वैसे होता है। अब मैं आपको बताऊं कि इलाज क्या है अगर किसी को नजर लग जाए। जरूरी नहीं कि मौलवी साहब ने फोन करना है, आप घर में खुद भी कर सकते हैं, वरना अल्हम्दुलिल्लाह हम तो आते हैं। हदीस शरीफ में यह आता है अगर आपको पता हो कि फलां बंदे की नजर लगी है, मैंने जिस तरह बताया ना बाद फैमिली में बाद औरतें मर्द मशहूर होते हैं, यार इसको दूर रहना, इन्हें वेखना नहीं तो गए नहीं, बाद मशहूर होती हैं औरतें भी मर्द। और मैंने आपको बताया कि वालदैन की भी नजर लग जाती है, नजर दो वजह से लगती है, या हसद की वजह से, जलसी की वजह से, या ताज्जुब की वजह से, सरप्राइज होने की वजह से, माशाल्लाह माशाल्लाह का तो नहीं लगती नजर। ये मैंने इलाज में बताना था आपको, तो अगर माशाल्लाह कह दिया जाए किसी को तो फिर नजर नहीं लगती। बात दफा वालदैन की मोहब्बत में ताज्जुब में बच्चे ने बड़े अच्छे नंबर ले लिए, और यार तुम इतने नंबर ले आए, तो अगली बारी रंजा भी गया तो माशाल्लाह जरूर क्या। अच्छा हजूर ने हदीस में बताया, इरशाद फरमाया, आपने फरमाया कि अगर अगर पता चले कि फला बंदे की नजर लगी है तो उसको किसी बर्तन में गुसल कराओ, या उसके गुसल का पानी ले लो, या उसको वजू कराओ और उस पानी को जिसको नजर लगी है बच्चे को या किसी को उस पर गिरा दो तो नजर खत्म हो जाती है। हदीस में आया उसका पानी लेकर ना बाद में पांव और हाथ को कहा कि धो के जिसको नजर लगी है उसके ऊपर जो है वो छिड़क दो, उसकी नजर खत्म हो जाएगी। फिर इसी तरह हदीस शरीफ में आया तो बड़ा इजी है, फार्मूला दे रहा हूं आपको, अगर किसी को नजर लगी हो, बाद दफा मैंने आपको सारे साइंस गिनवा दिए, 20 साइंस हैं, 20 ये से ज्यादा भी आलामत होंगी मगर मैंने 20 लिखे हैं। अगर आपको कंफर्म हो जाए कि फलां बंदे को नजर है, बच्चे को नजर है, बीवी को नजर है, बहन को, बच्ची को, किसी को, वालिद वालिदा को नजर है, आपके बिजनेस को नजर है, आपकी गाड़ी को नजर है, या गाड़ी लेते हैं एक्सीडेंट हो जाता है, जेडी चंगी गाड़ी हो जब आप घर लेके आते हैं इंजन में तो प्रॉब्लम आ जाती है, तो हजूर ने इसका बड़ा खूबसूरत, बल्कि हजरत आयशा फरमाती है कि मैं भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ यूं ही किया करती थी। और ये फार्मूला यानी सहाबियात का भी है, हजूर के अदवार का है। हजूर ने फरमाया आप फार्मूला सुन ले, अगर किसी को नजर हो जाए, हजूर ने फरमाया कि आखिरी दो कुल जिन्हें मौइज़तैन भी कहते हैं, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये एक एक मरतबा पढ़ के अमल आकर तीन तीन दफा दुरूद शरीफ पढ़ लें, उस बंदे पर फूंक दें, उस दूध पर फूंक दें, बिजनेस पर फूंक दें जिस पर नजर लगी, अल्लाह ताला नजर खत्म फरमा देता है। और फिर जो मेरा तरीका है आमतौर पर, आखिरी बात राणा साहब आ गए माशाल्लाह टाइम हो गया, आखिरी तरीका जो आमतौर पर मैं भी करता हूं, अगर किसी को कोई मुझसे दम कराए या अगर मैंने दम करना हो, तो ये मुजर्रब है और बड़ा आसान है, जिस बंदे ने कुरान नहीं भी पढ़ा कलमा तो सारे मानता है, बड़ा ईजी है, मेरे एक मकाम पर पढ़ा उलमा का तरीका है, अव्वल आके तीन दफा या 11 मरतबा दुरूसी पढ़ के ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी कलमा इतना पढ़ना आगे मोहम्मद रसूलुल्लाह पूरा नहीं पढ़ना, ला इलाहा इल्लल्लाह पहले तीन दफा या दुरूसी 11 दफा पढ़ा आपने, फिर आपने 59 दफा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना है, और आखिरी दफा 68 टाइम 60वीं दफा आपने पूरा कलमा पढ़ देना है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, फिर आखिर में दुरूसी पढ़ना है, यूं करके अपने ऊपर फूंक लें बच्चे पर, ये जिसको नजर फूंक दें उसी वक्त नजर खत्म हो जाती है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला हम सबको बचने की तौफीक अता फरमाए। आखिरी बात करनी बड़ी जरूरी है, एंड में ये है कि तवक्कुल रब पर करना है, हर चीज रब के पास है, उसकी मर्जी पर, लेकिन ये सब कुछ करना हदीस से भी साबित है, कुरान से भी साबित है, अल्लाह की तौफीक अता फरमाए।